वेलकम टू स्टूडेंट सक्सेस क्लासेस। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है नाउन एज जेंडर। दोस्तों हमने प्रीवियस वीडियोस ट्यूटोरियल में हमने पढ़ चुका है कि नाउन नाउन एज काइंड टोटल फाइव होते हैं। नाउन को चार कैटेगरी में कैटेगराइज किया। नाउन एज काइंड हमने फाइव कर दिया है, कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन, कलेक्टिव नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, मटेरियल नाउन। फिर अब दूसरा हम स्टडी करने जा रहे हैं नाउन एज जेंडर। फ्रेंड्स नाउन एज जेंडर स्टडी करने के हमें जेंडर पहले जानना हो कि व्हाट इज जेंडर। नाउन एज जेंडर, जेंडर जेंडर मीन्स व्हेन आई कॉल इट दैट मीन्स सेक्स। सेक्स मीन्स द जेंडर। देर आर जेंडर्स, मेल जेंडर, फीमेल जेंडर। इट कैन बी the gender which is common and neutral gender. There are total four genders. Let us see now which is the first gender, that is masculine gender. Masculine gender, this gender refers to the male or male gender, male sex. This is called male's gender. Second one is feminine gender. Feminine means female. Female gender is called feminine gender. Feminine means, remember, the names of ladies or female. It can be the name of woman, girl, etc. or the feminine gender. Third is common gender. Common gender, common gender. This gender is common in both male and female. Common in male and female. Got it? And the last one, fourth, that is neutral gender. N-E-U-T-E-R, neutral gender. So neutral gender means all non-living things. All non-living things, जितने भी non-living चीजें होंगी, निर्जीव चीजें होंगी, जिससे जीव नहीं होगा, उस चीज को हम क्या बोलेंगे, या फिर उस चीज के gender को हम क्या बोलेंगे, neutral gender. So let's see friends, masculine gender. When I say boy, man, when I say son, when I say dog, etc. Any man or masculine gender's name, boy is male or masculine gender, man is masculine gender. Son is masculine gender, dog is masculine gender. Let us see, means the gender which refers to the male sex is called masculine gender. Let us see another one, feminine gender. When I call it, that means the female of masculine. When I say masculine means boy, when I say feminine means the opposite gender of male. Boy, what is the opposite gender of male? That is girl. When I call it man, and that becomes woman. When I call it son, that becomes earth, right? When I call it dog, that becomes bitch, B-I-T-C-H, bitch. Bitch is the feminine gender of dog, and so on, etc. Can you see? Male gender, these all, and opposite gender of all the above. ये जितने भी ऊपर दिए गए male gender है, boy, man, son, dog, इसके मैंने feminine gender, मतलब कि मैं जो opposite gender है, उसको मैं convert करें, boy, girl, man, woman, son, earth, dog, bitch. ऐसे और जितने भी वर्ड्स है, जितने भी नाउन है एज जेंडर, वो भी हो सकते हैं अपोजिट जेंडर, जैसे कि फादर, मदर, सिस्टर,
brother, sister, uncle, auntie. When I say it, son, that becomes in opposite gender, that is daughter. So let us see the third one, common gender. Common gender is the name of male or female which is common in both male and female. Such as, let us see the example, that is parent. When I call it parent, parent means anyone. This is for anyone. When I call it parents, anyone out of them. When I call it spouse, spouse means either husband or wife. When I call it principal, जितने भी ये जो post के name होते हैं normally, ज़्यादा से ज़्यादा जो post वाले name होते हैं, right? पदवी जिसे बोलते हैं, पदवी, तो वो normally common होते हैं, जैसे manager, principal, chief, secretary, अगर मैं बोलूँ DM, district magistrate, तो भी एक common name है, चाहे male हो या फिर female, दोनों के लिए हम same, जैसे कि actor, जैसे पहले होता था एक्टर मेल, एक्ट्रेस फीमेल, लेकिन आज कॉमन दोनों के लिए क्या यूज होता है, एक्टर एटसेट्रा. इसमें स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं, स्टूडेंट्स भी आ सकते हैं, और कौन आ सकता है, स्टूडेंट्स, मैनेजर एटसेट्रा. दोस्तों ये कॉमन जेंडर इसलिए होते हैं कि जो दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं, चाहे मेल हो तभी भी हम पेरेंट्स ही बोलेंगे, अगर हस्बैंड या वाइफ इसको एक है तो उसको स्पाउस बोलेंगे. प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मींस चाहे वो मेल प्रिंसिपल है या फिर फीमेल, दोनों के लिए एक ही कॉमन जेंडर यूज होगा, दैट इज प्रिंसिपल. इफ आई से एक्टर, एक्टर इज ऑल्सो फॉर बोथ मेल एंड फीमेल, फेमिनाइन मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन दोनों के लिए सेम वर्ड एक्टर यूज होगा. स्टूडेंट्स के लिए भी सेम है, चाहे वो लड़का हो विद्यार्थी या फिर लड़की, दोनों के लिए स्टूडेंट्स यूज होगा. स्टूडेंट, मैनेजर, व्हेन आई कॉल इट मैनेजर, दैट इज मे बी मेल और मे बी फीमेल. लेट अस सी न्यूट्रल जेंडर. व्हेन इट कम्स टू न्यूट्रल जेंडर, ऑलवेज रिमेंबर ऑल नॉन लिविंग थिंग्स. व्हेन आई से इन न्यूट्रल जेंडर, all the non-living things, when I call it chair, does chair have any gender? क्या chair का कोई gender होता है? क्या chair male, female ऐसा कुछ हो सकता है? Mobile, ये कौन सी mobile है? Male mobile है, female, ऐसे तो नहीं बोल सकते. इसलिए जो चीजें होती है, वस्तुएं होती है, वो किसमें हम count करेंगे? Neuter gender. Chair, mobile, pen, pencil, book, etc. अब दोस्तों एक चीज और बच गया है, फेमिनाइन में अर्थ बोलोगे क्यों, ऐसा क्यों हुआ? धरती पिता बोलते हैं, धरती माता, तो ऑब्वियसली धरती माता मीन्स अर्थ, इसलिए अर्थ को किसमें रखते हैं हम, फेमिनाइन जेंडर. जैसे किसी कंट्री का नेम है तो वो भी फेमिनाइन जेंडर में ही काउंट होगा. जैसे इंडिया, भारत माता या भारत पिता, कोई भी कंट्री का जो नेम है, प्लेस का नेम, वो फेमिनाइन जेंडर ही होता है नॉर्मली. दैट इज ऑल, थैंक यू फ्रेंड्स. अगर आप ग्रामर, इस ग्रामर लेसन को कॉम्पिटिटिव एग्जाम या बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से तैयारी करना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं या करने वाले हैं, तो लाइक कीजिए हमारे वीडियोस को, फॉर लेटेस्ट अपडेट्स ऑफ आवर वीडियो सब्सक्राइब करें. And don't forget to click on bell icon. Thank you. Bye-bye.